जय माता दी दोस्तों, मैं कमल अग्रवाल भगवती सागर चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम एक ऐसा बूस्टर ड्रिंक बना रहे हैं जिसके पीने से सर्दी जुकाम खांसी और कफ में तुरंत फायदा मिलता है। अभी इस समय बदलते मौसम में यह सर्दी जुकाम खांसी और कफ की परेशानियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। इस ड्रिंक को बनाना बहुत ही आसान है और इसको प्रयोग में लेना भी बहुत ही आसान है। तो आइए इस ड्रिंक को बनाते हैं। सबसे पहले तेज पत्ते की 6-7 पत्तियां ले लेते हैं और उनके छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं। तेज पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी कैंसर, एंटी बैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं, जिससे इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम कफ सब में बहुत आराम मिलता है। तेज पत्तों का और भी कई बीमारियों में बहुत फ़ायदा मिलता है, जैसे डायबिटीज़ है, पेट की गैस की बीमारी है, सिर दर्द है, सब में ही काफ़ी फ़ायदा मिलता है। ये एक ऐसा इम्यूनिटी बूस्टर पावर है जिससे सभी तरह की इन्फेक्शन हो, सर्दी जुकाम हो, कफ हो, इन सब में बहुत तुरंत फ़ायदा मिलता है इनका। सबसे पहले अपन गैस को ऑन कर देते हैं और इसके ऊपर 2 गिलास पानी चढ़ा देते हैं और इसके अंदर फिर ये तेज पत्ते के टुकड़े डाल। तेज पत्ते पानी तैयार हुआ या नहीं हुआ, इसका सबसे अच्छा तरीका है मालूम करने का। अभी तेज पत्ते पानी के ऊपर तैर रहे हैं, जब ये पानी के अंदर बैठ जावे तो आप समझ लो कि आपका ड्रिंक तैयार है। अब इसके अंदर क्या क्या मिलाना है जो मिला देते हैं। सबसे पहले अदरक 2 इंच के करीब इसको कूट लो। अदरक भी अपने आप में बहुत ज़्यादा फायदेमंद चीज़ है। और इसके अंदर अपन तुलसा जी की 8-10 पत्तियां, काली मिर्च, और लौंग, सात से 8 लौंग। अब इसमें आप चाहो तो अजवाइन भी मिला सकते हैं, मैं अभी इसमें नहीं मिला रहा हूँ। इन सबको बराबर कूट लो। कूट लेने से इनका रस पूरा पानी में आ जाता है। ये सब पूरा इसमें मसाला पूरा इसमें डाल दीजिए। और इसको उबलने दो। जब ये पत्तियां नीचे बैठ जावे तब आप समझ लो कि आपका ये ड्रिंक तैयार है। तो देखिए तेज पत्ते की सब पत्तियां नीचे बैठ गई है, ऊपर कोई भी पत्ती नहीं तैर रही है और अदरक वगैरह पूरा मसाला उबल के तैयार हो चुका है। ये इम्यूनिटी पावर बूस्टर ड्रिंक अब रेडी है। अब इस गैस को बंद कर देते हैं। चलिए अब इसको छानते हैं। ये ड्रिंक बनाना बहुत ही आसान है। आप इसकी 2 से 3 चम्मच दिन में 2-3 बार लेनी है। इसको लेते ही तुरंत 5 मिनट में ही आपको आराम मिलेगा। और इसको आप स्टोर भी कर सकते हो फ्रिज के अंदर 7 से 8 दिन तक, और एक बार बना के 7 से 8 दिन तक इसको काम में ले सकते हो। और फ्रिज में स्टोर कर दो, जब भी लेना हो उसको बाहर निकाल लो। इस प्रकार ये ड्रिंक तैयार है। अब इसको आप हर घर में आप इसको बना के रखो। सर्दी जब भी सर्दी जुकाम हो आप इसको दिन में 3 बार 2 से 3 चम्मच ले लो। कफ कितना भी कफ चिपका हुआ है वो सब बाहर आ जाएगा। उम्मीद है
आप इस ड्रिंक को ज़रूर बनाएंगे और इसको काम में लेके अपने कमेंट्स भी ज़रूर लिखेंगे। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी।